2026 चल रहा है, तो यानी कि 100 साल बाद 2126 में हम में से कोई जिंदा नहीं होगा। ना होंगे वो लोग जिन्होंने हमारे साथ गलत किया, ना होंगे वो लोग जिनसे आज हम नाराज हैं, ना होंगे वो लोग जो हमारे दिल के बहुत करीब हैं, ना होंगे वो लोग जो आज हमें लगते बहुत अमीर हैं। पर दुनिया रहेगी, सब वैसा ही रहेगा, सब चलता रहेगा। हम शायद कहीं किसी तस्वीर में पड़े रहें। तो सोचते हैं जरा कि आज जब जिंदा हैं तो क्यों ना जरा जी ले वो ख्वाब जो दबा रखे हैं कब से, किसी दराज में उन्हें बाहर निकाल के कतरा कतरा करके पी ले।